क्या आप महिला हैं और आपको खांसते वक्त या बोलते वक्त या हंसते वक्त या कोई एक्सरसाइज के टाइम पे यूरिन लीकेज हो जाता है, या फिर आप यूरिन को कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन हाँ ये सही है आप किसी को बता भी नहीं सकते और काफी सफर हो रहे हैं। इसका इलाज है लेसर ट्रीटमेंट, जिसमें आपको कोई एडमिशन की जरूरत नहीं है, ना ही एनेस्थेशिया की जरूरत है, और थोड़े ही चंद दिनों में आप अच्छे से ये प्रॉब्लम सॉल्व भी कर सकते हैं। लेसर ट्रीटमेंट से आप कंसल्ट कर सकते हैं। यहाँ अक्षर हॉस्पिटल में हमारी गायनेक टीम आपके लिए हाजिर है।